हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके चैनल पिक्सल वर्ल्ड हिंदी में। तो दोस्तों इस वीडियो में करने वाला हूं अनबॉक्सिंग, जो कि है मेरा बोया M1 माइक। जी हाँ, मैंने फाइनली परचेस कर लिया है अमेजोन से। इसकी कीमत है 1145 रुपये। अब शायद कुछ घट गई, 1088 रुपये में शायद आपको मिल रहा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। पहले दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, क्योंकि दोस्तों इसकी मुझे काफ़ी दिनों से ज़रूरत थी। आवाज़ ठीक से आ नहीं रही थी। मैं नॉर्मल का माइक यूज़ कर रहा था, उसकी आवाज़ मुझे ठीक नहीं लग रही थी। फाइनली मैंने मंगा लिया, कुछ अरेंजमेंट कर लिया, मंगा लिया। और इसके पहले मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। अनबॉक्सिंग करने के बाद इसकी क्वालिटी जो है मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसी आने वाली है। ठीक है, लाइव टेस्टिंग करूंगा, जैसे कि बिना माइक का, और ये माइक लगा के कैसा आ रहा है क्वालिटी। तो आप इसकी अनबॉक्सिंग देख लीजिए। तो दोस्तों देख लीजिए, ये पैकेट मैंने अमेज़ोन से मंगाई है। अमेज़ोन में मैंने मंगाया 1145 रुपये का। तो पैकेट को हम सीजर से कट कर लेते हैं जल्दी जल्दी। तो कट करने के बाद देख लेते हैं अंदर से क्या निकलता है। तो निकला, ये देख लीजिए, बोया का BYM1 लिखा हुआ है इसके ऊपर। यहाँ पे QR कोड जो दिया गया है, इसे स्कैन करके आप ये चीज़ ओरिजिनल है या डुप्लीकेट आप पता कर सकते हैं। अंदर हम खोल के देख लेते हैं। तो इसमें से निकलता है कुछ मैनुअल के जैसा, और ये काला रंग का पाउच। मैनुअल आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। पाउच में देख लेते हैं हमें क्या मिलता है। ये कैरी करने के लिए भी बड़ा आसान है पाउच। तो इसमें से कुछ, ये रहा एक पैकेट है। पैकेट में देख लीजिए एक कनेक्टर मिलता है, ठीक है, और एक पिन मिलता है, कॉलर पिन। यहाँ पे कुछ स्पॉन्ज का दिया गया है, बबल के जैसा, और यहाँ पे एक बैटरी दी गई है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, इसका वज़न थोड़ा काफ़ी है। वायर तो आपको बहुत लंबा मिलेगा, लगभग 20 मीटर का वायर मिलेगा। 3.5 mm जैक, ये रहा स्पीकर, ठीक है। अब हम इसे देख लेते हैं। इसे खोलना पड़ेगा। खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर पहले देख लीजिए, अगर आप कैमरा से यूज़ करें तो इसका बटन ऊपर की तरफ कर दीजिए, यानी DSLR वगैरह। अगर आप अपने स्मार्टफोन से कर रहे हैं तो इसका बटन नीचे की तरफ रहने दीजिए, ठीक है। अब इसे हम खोल के दिखा देते हैं। ये दिखले, खोलते ही यहाँ पे एक थोड़ा सा स्लॉट दिखेगा, जो बैटरी दी गई है इसमें हमें डालना होगा। अगर आप कैमरा से या DSLR से यूज़ करते हैं, अगर आप अपने स्मार्टफोन से ये यूज़ करेंगे माइक को, तो आपको किसी भी तरह की बैटरी की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट आप अटैच करके आप इसे यूज़ कर सकेंगे। तो दोस्तों फाइनली आपने देख ली अनबॉक्सिंग कैसी लगी, और मैंने ठीक से समझाया नहीं समझाया, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों छोटे से लेके बड़े यूट्यूबर तक सब लोग बोया का M1 माइक यूज़ करते हैं, क्योंकि ये चीप एंड बेस्ट है और अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करता है। अगर आपको ये माइक परचेस करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप आराम से जाके परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों अब लाइव टेस्टिंग कर लेते हैं। अब मैं जो लगा हुआ है, ये बोया का माइक लगा हुआ है। आप इसकी क्वालिटी देख सक रहे हैं कि कैसी आ रही है और कैसी वॉइस मेरी आपको सुनाई दे रही है। अब मैं आपके सामने ही इसका पिन निकाल देता हूँ, और उसके बाद देख लेते हैं इसकी क्वालिटी कैसी आती है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने इसकी पिन निकाल दी, देख लीजिए इसकी पिन मेरे हाथ में है, और देख लीजिए आपको वॉइस क्वालिटी कैसी आ रही होगी। तो दोस्तों इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि माइक कितना जरूरी है हमारी YouTube वीडियोस बनाने के लिए। तो मैं आपके सामने फिर से लगा देता हूं और वॉइस क्वालिटी देखेंगे। दोस्तों मैंने लगा दी, और आपको फर्क दिख रहा होगा कि मैंने निकालने के बाद कैसी आवाज़ थी और डालने के बाद कैसी आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये लाइव टेस्टिंग और अनबॉक्सिंग अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर देना। हमारे चैनल पर बने रहना, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आती रहती हैं। तो मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।